हे दोस्तों, चटपटी सेवइयाँ खाने का मज़ा ही अलग है। ये नहीं खाया तो फिर क्या खाया। तो चलो फटाफट से सीख लो। नमकीन सेवइयाँ बनाने के लिए हम लेंगे सेवइयाँ, धनिया, हरी मिर्च, टमाटर। पैन में डालो तेल और फिर डालो इसमें थोड़ा जीरा और फिर हरी मिर्च, टमाटर और थोड़ा भून लेंगे और फिर डालेंगे इसमें सेवइयाँ। उसके बाद में लाल मिर्च पाउडर, नमक और थोड़ी देर इसको अच्छे से भून लेंगे। फिर डालेंगे इसमें पानी, ढक के पका लेंगे। जब तक सेवइयाँ पक रही है तब तक आप लाइक एंड सब्सक्राइब तो कर ही दें। लो, सेवइयाँ तैयार है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय।